हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल दृष्टि कुकिंग धमाका। तो आज मैं आपके साथ ये टेस्टी वेजिटेबल कढ़ी बनाने की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक, कमेंट, शेयर करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और जरूर प्रेस करें बेल आइकन को ताकि आपको मेरे सारे अपलोड्स क्विकली मिल सके। तो चलिए गाइस देख लेते हैं कि ये टेस्टी वेजिटेबल कढ़ी बनाने के लिए हमारे पास इंग्रेडिएंट्स क्या क्या है और इसे बनाने का मेथड क्या है। तो वेजिटेबल कढ़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स ले लिया है शुगर, बेसन, टर्मरिक पाउडर लिया है थोड़ा सा, पंचफोरन, करी लीव्स, सॉल्ट, हींग, यहाँ पे आप देख सकते हो ये हींग है, रेड चिली पाउडर, एक ऑनियन लिया है, एक मीडियम साइज का ऑनियन है ये, चिकपीस हमने इसे भिगो के लिया है, रेडिश लिया है, रेडिश को हमने ऐसे लॉन्ग शेप में काट लिया है, लंबा लंबा काट लिया है, ग्रीन चिलीज लिया है, ऑयल, ब्रिंजल, पंपकिन, टमाटो और कर्ड लिया है यहाँ पे, और यहाँ पे हाफ कप वाटर लिया है। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे बनाने का मेथड क्या है। हमने यहाँ पे ब्रिंजल, रेडिश, पंपकिन और चिकपीस को बॉईल कर लिया है एक व्हिसल आने तक प्रेशर कुकर में, और आपको इसे मीडियम फ्लेम में ही बॉईल करना है। कर्ड को हमने एक बड़े बाउल में निकाल लिया है। हम इसमें ऐड करने वाले हैं टर्मरिक पाउडर। अब ऐड करेंगे बेसन। अब इसे ब्लेंडर में ब्लेंड कर लेंगे। हमने इसे ब्लेंड कर लिया है। तो अब हम एक कढ़ाई गरम कर लेंगे। कढ़ाई गरम हो गया है तो अब हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। ऑयल यहाँ पे हमने ऐड कर लिया है। एक्चुअली मेरा कुत्ता भौंक रहा था इसीलिए वीडियो में थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे पंचफोरन। तो अब हम ऐड कर लेंगे ऑनियन। ऑनियन हमने यहाँ पे ऐड कर लिया है तो अब हम इसे थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम ऐड करेंगे टमाटो, इसे हम जरा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट, जरा इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम लीड से कवर कर लेंगे और वेट करेंगे 2 to 3 मिनट्स तक ताकि अच्छे से भुन जाए। 2 मिनट्स के बाद हमारा टमाटो भुन चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा कर्ड। हमने यहाँ पे कर्ड ऐड कर लिया है और इसे अच्छे से मिक्स भी कर लिए थोड़ा सा। अब हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं जब तक कि हमारा कर्ड में अच्छा सा एक बॉयल नहीं आ जाता। आप देख सकते हैं कर्ड में एक बहुत अच्छा सा बॉयल आ चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारे बॉइल्ड वेजीज। अब देख सकते हैं हमने यहाँ पे ऐड कर लिया है वेजीज हमारे। अब हम इसे लीड से कवर कर लेंगे और वेट कर लेंगे 3 to 4 मिनट्स जब तक कि हमारे कढ़ी में एक अच्छा सा बॉयल नहीं आ जाता। 3 to 4 मिनट्स हो चुका है, इसमें अच्छा सा बॉयल भी आ चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे रेड चिली पाउडर। अब ऐड करेंगे थोड़ा सा शुगर। अब इसे ज़रा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा कढ़ी बनके रेडी हो चुका है। तो अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। इसमें हम ऐड करेंगे तड़का। हमने यहाँ पे तड़का ऐड कर दिया है। तो ये थी हमारी वेजिटेबल कढ़ी बनाने की रेसिपी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़रूर प्रेस करें बेल आइकन को ताकि आपको मेरे सारे नए अपलोड्स क्विकली मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।